لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم الذي لا يبلغ مدته القائلون ولا يحصي ما أولادون ولا يؤدي حقه المجتهدون الذي لا يدركه بغض الهمم ولا يناله غوث الفتن الذي ليس للصفة حد محدود ولا نعت موجود ولا وقت معدود ولا أجل ممدود الذي فطر الخلائق بقدرته ونشر الرياح برحمته وخلق الإنسان بلطفه وابتدى بالصخور ميدان أرضه ثم الصلاة والسلام والتحية والإكرام على سيد الأنام أبي القاسم المصطفى. المظلومين الغر الميامين سيما ابن عمه علي عليه السلام الذي نسبه ألما للإسلام ورفعه لكسر الأصنام جازم أعناق النواصب اللئام وبازع علوم الأدب لحفظ الكلام واللعنة الدائمة الباقية على أعدائه أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله لك في كتابه الكريم، بسم الله الرحمن الرحيم، يوم ندعو كل أناس لإمامهم ومن أوتي كتابه بيمينه أولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. صلوات الله. اگر ممکن ہو کوئی ممبر کے اوپر کا اور بیچ میں سے کوئی ایک پنکھا اگر آن کر دیں، کوئی فین تو بہتر ہوگا، کیونکہ دھیرے دھیرے گرمی بڑھ رہی ہے، تو جو لوگ سامنے بیٹھے ان کو بھی آسانی ہو، میرے لیے بہتر ہوگا. سب آپ کے لوگوں کا سارے پنکھے نہیں، بس ایک دو آن کیجیے تاکہ تھوڑی سی ہوا ہے، ہو سکتا ہے کچھ لوگ پنکھے سے بچنا بھی چاہتے ہوں، ابھی موسم تبدیلی والا ہے. اور سب آپ کے لوگوں کا سالے ثواب کی مجلس ہے، رجب کا مہینہ ہے، کنیز خدا کے جانے پر وہ رسا غمزدہ ہیں، مختلف مناسبتیں ہیں، الگ الگ موضوعات ذہن میں آئے، ایک ایسے ٹاپک کا انتخاب کیا ہے کہ جس کے ذیل میں یہ ساری مناسبتیں اکٹھا ہو جائیں، تھوڑا تھوڑا ذکر ان مناسبتوں کو یکجا کرتے ہوئے اگر کر لیا جائے تو بہتر ہوگا. میں نے آپ کے سامنے سرنامہ سخن کے طور پہ قرآن مجید کی اس آیت کو پیش کیا ہے جس کا تعلق امامت سے ہے. یہ مہینہ ماہ امامت ہے، چار اماموں کی ولادت ہے اسی مہینے میں، دو اماموں کی شہادت ہے اسی مہینے میں، پاسبان امامت اور روح خانوادہ امامت جناب زینب کی شہادت ہے اسی مہینے میں، اور بھی بہت سی مناسبتیں امامتوں سے مرتبط اس مہینے میں پائی جاتی ہیں. اور میں نے ساتھ میں جعفر بھائی سے، برادر محترم، ان سے بہت پہلے جب اس مجلس کا وعدہ ہوا تو وعدہ بھی کیا تھا کچھ ذکر کرنے کا، ایک ایسی ذات کا تذکرہ پیش کرنے کا جس کا تذکرہ عام طور پر مجلسوں میں نہیں ہو پاتا ہے لیکن اس کی ضرورت ہے، اس وعدے کو بھی وفا کرنا ہے. اور یہ سارے سوال کا مجلس ہے، قرآن مجید کی آیتیں بھی کچھ پیش کرنے کا ارادہ ہے تاکہ یہ سارے سوال بھاگ ادا ہو جائے. یہ ساری چیزیں ذہن میں رکھتے ہوئے ایک سلسلہ وار گفتگو ہے جو آپ کی خدمت پیش کرنا چاہوں گا. امامت کے حوالے سے ایک آیت پیش کی ہے، امامت اور اماموں کو تذکرہ کرتے ہوئے اس عظیم خاتون کے ذکر پہ جانا چاہوں گا
कि जिसके जिक्र का मैंने आपसे वादा किया था, और साथ में चूंकि जनाब जहनब की शहादत की तारीफ भी है रवायत के अतबार से, लिहाजा कुछ हल्का सा तस्करा उस अजीम शख्सियत का भी हो जाए तो बेहतर है। अज़ीज़ाने गिरामी, सूरह इसरा की आयत है जिसे मैंने आपके सामने सरनामे सुखन के तौर पेश किया है। इस आयत के ज़ैल में बड़ी तफसीली गुफ्तगू करता हूँ, आप में से बाज़ हज़रात मौजूद हैं जिन्होंने इस आयत के ज़ैल में गुफ्तगू समाअत फरमाई है, मगर उस तफसील में गए बगैर एक इशारे के तौर पर मुझे बात को लेकर आगे बढ़ना है, चूँकि दूसरी मंजिल की तरफ जाना है। ऐलान होता है, यौ माना को कुल उनासिन बेमा महिम, ए नबी याद कीजिए उस वक्त को, तसव्वुर में लाइए उस वक्त को, ज़हन में लाइए उस वक्त को, या कहने का मतलब यह है कि बता दीजिए लोगों को उस दिन के बारे में कि जब हम लोगों को बुलाएंगे, दावत देंगे महशर में, लेकिन जो लोग बुलाए जाएंगे वो अकेले नहीं आएंगे। यौ माना तो कुल उनासिन बेइमामिहिम, हर इंसान को बुलाया जाएगा महशर में, मगर उसके इमाम के साथ बुलाया जाएगा। यानी दुनिया में जिसके पीछे चलते हैं उसी के साथ महशर में बुलाया जाएगा। पूरी दुनिया इंसानियत के लिए कुरान का ये खुला ऐलान है कि जो भी दुनिया में जिसके पीछे चल रहा है उसके साथ वहां महशूर किया जाएगा। जो अमाना दो कुल नासिम, हर इंसान को, तमाम लोगों को, सबको बुलाया जाएगा, अकेले नहीं, बे इमामिहिम, उनके रहबर के साथ, उनके लीडर के साथ, उनके कायद के साथ। इसी वजह से जो रहबर होते हैं उनकी भी कुछ जिम्मेदारी होती है, जो पैरव होते हैं उनकी भी कुछ जिम्मेदारी होती है। जो पैरव हैं, रहरव हैं, उनको ये सोचना है कि हम इमाम किसको माने, ऐसे को अपना रहबर माने जिसके नक्शे कदम पे चलते हुए हम जन्नत की तरफ बढ़े, जहन्नम में जाने ना पाए। और रहबर को, लीडर को, कौम के कायद को ये सोचना पड़ता है हम ऐसे रास्ते पर अपने साथ में चलने वालों को लेके बढ़े कि इस पूरी उम्मत के जहन्नमी बनने का सबब हम ना बन जाए। है नहीं है? जो रहबर है, जो कौम का लीडर है, उसकी बड़ी जिम्मेदारी है, बहुत ज्यादा रिस्पॉन्सिबिलिटी है, बहुत सोचना उसको कि हम तो हम, हमारे साथ पूरी उम्मत चल रही है, तो ऐसा ना हो कि हम गलत रास्ते पे चलें, और हम गलत रास्ते पर चलेंगे तो जो हमको फॉलो कर रहे हैं वो भी हमारे साथ साथ गलत रास्ते पे चले जाएंगे। दोनों तरफ से बहुत अहम फिक्र का मकाम है। जो मानो तो कुल्ला उनासिन बेइमामिहिम, अब जो महशर में आएंगे वो दो तरीके के होंगे। कुछ लोग वो होंगे जिनका नाम है यमान, उनका लेखा जोखा, उनका किरदार का लेखा जोखा, कैरेक्टर नामा उनके बाएं हाथ में होगा। ये लोग वो हैं कि जो कुरान की नजर में काबिले जिक्र भी नहीं, लेकिन कुछ वो होंगे जिनका नाम आमाल उनके दाहिने हाथ में होगा। उलाएकरऊना किताबहुम वला युज़लमून फतीला, जो अपने नाम आमाल को दाहिने हाथ में लेके आएंगे महशर में, जिनका नाम आमाल उनके दाहिने हाथ में दिया जाएगा, ये लोग वो हैं जो इजहार मसरत के तहत अपने नाम आमाल को लोगों के सामने पढ़ते हुए नजर आएंगे, लोगों को सुनाते हुए नजर आएंगे, लोगों को दिखाते हुए नजर आएंगे। और ये लोग वो हैं कि जिनके ऊपर खजूर के बीज में पाए जाने वाले रेशे के बराबर भी जुल्म नहीं होगा, जुल्म नहीं होगा। अजान ग्रामी, आप देखिए, इंसान दुनिया में जो अमल अंजाम देता है ना, ये दुनिया क्या है? अब दुनिया दार इब्तिला, मौलाए कायनात ने फरमाया दुनिया इम्तिहान गाह है, दुनिया इम्तिहान गाह है, आजमाइश गाह है, इसका रिजल्ट वहां आएगा, उसका नतीजा वहां आएगा। अब जो नतीजा आएगा वो दो तरीके का होगा, बुरे लोगों का नामायामाल बाएं हाथ में, अच्छे लोगों का दाहिने हाथ में। आपने देखा होगा जब बच्चा स्कूल जाता है, छोटे भाइयों के लिए मिसाल दे रहा हूं, बच्चा जब स्कूल जाता है ना, इम्तिहान देता है, तो दो तरीके के बच्चे होते हैं। एक बच्चा वो होता है जो नाकाम हो जाता है, जो इम्तिहान में फेल हो जाता है, जब उसको उसकी मार्कशीट मिलती है ना, तो मार्कशीट रास्ते में कहीं खो देता है, गिरा देता है, छुपा देता है, हार के फेंक देता है, घर में लाता है तो कहीं छुपा देता है चुपके से, कि बड़ों की नजर ना पड़ने पाए, कोई देखने ना पाए। ये मार्कशीट इस पे खराब नंबर है, वो दिखाए तो कैसे दिखाए,
इसलिए जिसको दिखाएगा वो लानत मलामत करेगा, वो नफरीन करेगा, वो नसीहत करेगा, वो सजा देगा। लेकिन कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो कामयाब होते हैं, जो बच्चे कामयाब घर लौटते हैं ना, वो अपनी मार्कशीट एक एक को दिखाते हुए नजर आते हैं, अपनी माँ को, बाप को, भाई को, चचा को, खाला को, जो भी घर में मौजूद है बुजुर्ग, एक एक इंसान को, दोस्त को, अहबाब को दिखाते हुए नजर आते हैं। क्यों? इसलिए कि कामयाब आए हैं। यही हाल महशर का है। हजरत अली ने फरमाया दुनिया इम्तिहानगाह है, यहाँ इम्तिहान हो रहा है, रिजल्ट महशर में हाथों में दिया जाएगा, हाथों के हवाले किया जाएगा। अब जो लोग कामयाब होंगे वो अपना नामे आमाल एक एक को दिखाते हुए नजर आएंगे, और उसी मंजर की मंजर कशी, ये कुरान है, ये खिताबत नहीं है, कुरान की आयत है, उलाइका यकरऊना किताबहुम, ये लोग तिलावत करते हुए नजर आएंगे, पढ़ते हुए नजर आएंगे, लोगों को सुनाते हुए नजर आएंगे। ये हमारा नामे आमाल है, ये हमारे कैरेक्टर का लेखा जोखा है। तो अल्लाह ने फरमाया दुनिया में जिसके पीछे चलते हो उसके साथ बुलाया जाएगा। अब अल्लाह ने कुरान मजीद में तीन तरीके के इमामों का जिक्र किया है। मैं थोड़ी सी गुफ्तगू में तफसील छोड़ते हुए मुख्तसर गुफ्तगू दो मरहले में आपके हवाले करूंगा। पहले मरहले में ये कि खालिक कायनात ने कितने तरीके के इमामों का कुरान में जिक्र किया है, और दूसरे मरहले में ये पेश होगा कि अल्लाह ने लफ्ज इमाम को कुरान में कितनी बार इस्तेमाल किया है। और मुझे उम्मीद है कि मजलिस के आखिर में कुछ तोहफा बुजुर्गों के हवाले करने में कामयाब हो जाऊंगा। कितने तरीके के इमामों का तस्करा है कि इमाम को किस माना में इस्तेमाल किया है, और इमाम को कितनी बार इस्तेमाल किया है, लफ्ज इमाम को कितने तरीके से इस्तेमाल किया, कुल मिला के तीन तरीके से लफ्ज इमाम को कुरान में अल्लाह ने इस्तेमाल किया है। अल्लाह ने अहले खैर के लिए लफ्ज इमाम का इस्तेमाल किया है, चुनांचे ऐलान होता है वजअलनाहुम अइमतन यहदूना बिअम्रिना वअहैना इलैहिम फिल खैरात वइकामिस सलात वइता ज़कात वकानू लना आबिदीन। ऐसी आयतें और भी हैं, हमने कुछ लोगों को इमाम बनाया है ताकि वो हमारे अमल से हिदायत करें, रहनुमाई करें, हमने वही कर दी उनके ऊपर खैर की, हसनात की, नमाज की, रोजे की, इकामे सलात की, इताए ज़कात की, हमने कार हसन की वही कर दी है, और ये हमारे हुक्म से हिदायत करते हैं और अच्छे कामों को और अच्छी बातों को लोगों तक मुंतकिल करते हैं। ये हमारे बनाए हुए हमारे मुंतखब करदा इमाम है। वजअलनाहुम, हमने इमाम बनाया है। कुछ लोग ऐसे हैं ये अच्छे लोगों के इमाम हैं, इमाम खैर। कुछ लोग ऐसे हैं कि जो बुरे लोगों के इमाम हैं। इमाम अच्छों का भी होता है, इमाम बुरों का भी होता है। इमाम होने में कमाल नहीं है, किसका इमाम है, कैसा इमाम है, यह अहमियत रखता है। तो मैं जो चाह रहा हूं, जो कुरान ने कहा वकातिलू अइमतल कुफ्र, जो अइमे कुफ्र हैं, जो रहबरान कुफ्र हैं, उनसे मुकातला करो, उनसे मुकाबला करो, उनसे जंग करो, जो रहबरान कुफ्र हैं। अइम्मतुल कुफ्र वकातिलु अइम्मतुल कुफ्र, यानी काफिरों का भी इमाम बताया गया है। पता है चला कि अच्छे लोगों के भी इमाम होते हैं, बुरे लोगों के भी इमाम होते हैं, अच्छे लोगों के भी कायद हैं, बुरे लोगों के भी कायद हैं। दो तरीके के इमामों का तस्करा हुआ। तीसरा कॉमन, ना अच्छे लोगों का जिक्र है ना बुरे लोगों का, यह कहा गया कि लोगों के इमाम हो सकता है अच्छे को हो सकता है बुरे को। उन्हीं ममालिक में से ये आयत है जो मैंने पेश की है सूरह इसरा की, कि यौम ना तो कुल उनासिन बेइमामिहिम, सबको इमाम के साथ बुलाएंगे, जैसा इमाम होगा वैसे के साथ उम्मती बुलाया जाएगा। तो जो चाहूं पूरे मजमे का साथ चाहूंगा, जैसा इमाम होगा वैसे उम्मती होंगे, और जिसको इमाम माना है उसके साथ बुलाए जाएंगे। तो अज़ान ग्रामी कुरान ने ऐलान कर दिया कि जिसको तुम इमाम मानते हो उसके साथ बुलाया जाएगा। अब इंतखाब इमामत के वक्त तुम्हें ख्याल करना है कि तुम किसके पीछे चल रहे हो। यही वजह है कि दो तरीके के लोग हमें नजर आते हैं। बाज वो हैं जिन्होंने अरे गहरे अच्छे बुरे खराब सही जैसे को चाहा मसलहतन सियासतन जरूरतन इमाम बना तो लिया, इमाम मान तो लिया, मगर जब दुआ का मरहला आया कि दुआ कीजिए परवरदिगार हमें हमारे इमामों के साथ महसूस से सर को झुका लिया। लेकिन बाज अपने इंतखाब पे इतना नाजा है जो लम्हा लम्हा ये कहते हैं अल्लाहुम्मा हशुरना मा इम्मतना, खुदाया हमें हमारे इमामों के साथ बुलाना, इसलिए कि हम जानते हैं हमने इमाम ऐसे को नहीं माना है जो बार बार हमारी दुआ का मोहताज हो, रज़ी अल्लाह रज़ी अल्लाह रज़ी अल्लाह, खुदा राजी हो जा, खुदा राजी हो जा,
करेगी तो वो हमारे हाथ थाम के पुलिस राज मार कराएगा। लिहाजा हम सर इफ्तिखार को बुलंद करते हुए कहते हैं अल्लाहुम्मा हशुरना मा इमतना, खुदाया हमें हमारे इमामों के साथ महशूर करना। और अल्लाह ने अहले खैर जो इमाम है ना उनकी कुरान मजीद में सिफतें बयान की हैं, 14 आयतें हैं सूरह फुरकान की, आखिर की 14 आयतें उठाकर देखिएगा, 14 आयतों में अल्लाह ने इमाम खैर की 12 सिफतें बयान की हैं। अब मुझे नहीं मालूम ये इत्तेफाक है या एहतमाम कुरानी है, एहतमाम मशीयत है, बाशूर मजमा है, बात तो पहुंच रही है ना। कुरान मजीद में सूरह फुरकान में सूरह फुरकान की आखिरी आयतें 14 आयतें उठाकर देखिएगा अल्लाह ने ग्रामी 14 आयतों के दरमियान अल्लाह ने इमाम खैर की 12 सिफतें बयान की है। 12 सिफतें आगाज यहां से होता है, मैं दो तीन सिफत सिर्फ इशारा करूंगा। وعباد الرحمن الذين يمشون على الارض واذا قات يمشون على الارض هونا واذا خاتمهم الجاهلون قالوا سلاما، کہ اللہ کے خاص بندوں میں کچھ بندے ایسے ہیں کہ جو روئے زمین پر جب راستہ چلتے ہیں تو نرمی کے ساتھ، تواضع کے ساتھ، انکساری کے ساتھ راستہ چلتے ہیں۔ واذا خاتمهم الجاهلون قالوا سلاما، اور جب جاہل افراد نادان افراد ان کی توہین کرتے ہیں تو بفر نہیں جاتے، ناراض نہیں ہوتے، تاریخ آپ کے ذہن میں ہے نا، ناراض نہیں ہوتے بلکہ سلامتی کا پیغام دیتے ہوئے نظر آتے ہیں، سلامتی کی دعائیں دیتے ہوئے نظر آتے ہیں۔ اب مجھے انصاف سے بتائیے گا امامت کا مستحق وہ ہوگا کہ بار بار توجہ چاہ رہا ہوں، امامت کا مستحق وہ ہوگا کہ جو موقع شناس ہے عزیزان گرامی، یا وہ ہوگا جو موقع شناسی سے جس کا دور دور تک رابطہ نہیں ہے، جس کا واسطہ نہیں ہے؟ قرآن نے کیا کہا؟ امام خیر وہ ہوگا کہ جب آنے والا توہین کرے تو بفر نہ جائے بلکہ سلامتی کا پیغام دیتا ہوا نظر آئے۔ اب مجھے انصاف سے بتائیے امامت کے مستحق وہ ہوگا کہ جب جنگ کا مقام آیا، جب تلوار کھینچنے کا مرحلہ آیا تو وہاں پر میدان چھوڑ چھوڑ کر کے پہاڑ کی بلندی پہ گئے، توجہ، اور جب تحمل کا مرحلہ آیا، بزم رسالت پر آنے، بزم رسالت میں آنے والے نے جب گستاخی کی تو فوراً تلوار کھینچ کے کھڑے ہو گئے، نبی کو ڈانٹ کے بٹھانا پڑا، خبردار موقع تو سمجھو، کہاں تلوار چلانی ہے، کہاں روکنی ہے، جہاں جوہر تیغ دکھانا ہے وہاں پہاڑوں پہ جاتے ہو، جہاں جوہر صبر دکھانا ہے وہاں تلوار کھینچنے کے لیے آمادہ ہو۔ یہ امامت کا مستحق وہ ہوگا کہ جب شام کی گندی فضا سے متاثر ذہنیت کا حامل انسان آتا ہے اور سامنے باپ کو گالیاں دینا شروع کرتا ہے، برا بھلا کہنا شروع کرتا ہے، تو ایک مرتبہ حسن ابن علی یہ کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ اے بھائی ایسا لگتا ہے جیسے تو شہر میں مسافر ہے، اگر تجھے رہنے کے لیے جگہ چاہیے تو میرا مکان حاضر ہے، اگر تجھے لباس چاہیے تو ہم خود پرانے لباس پہن کے نئے لباس آنے والوں کے حوالے کر دیتے ہیں، اگر تجھے کھانا چاہیے تو ہمارا دسترخوان ہر خاص عام کے لیے بچھا رہتا ہے۔ اس شامی انسان نے فوراً پلٹ کے حسن سے کہا اے حسن ابن علی، آج کے پہلے آپ کے باپ کا مجھ سے بڑا کوئی دشمن نہ تھا، مگر آج کے بعد علی کا مجھ سے زیادہ کوئی چاہنے والا نہیں ہو سکتا۔ اور امامت کا مستحق کون ہوگا؟ قرآن کہتا الذین یبیتون، ایک ایک جملے میں پوری پوری مجلس ہے مگر میں اشارہ کرتے ہوئے آگے بڑھ رہا ہوں، الذین یبیتون لربہم سجدا و قیاما۔ میں گفتگو کو دوسرے انداز میں لے کے بڑھنا چاہ رہا ہوں، آج ایک تحقیقی چیپٹر ہے جو پیش کرنا چاہ رہا ہوں، لیکن ایک جملہ فضائل کا مجلس کے انداز سے سن لیجئے گا، الذین یبیتون لربہم سجدا و قیاما، یہ سورہ فرقان ہے، کہ امام خیر وہ ہوگا کہ جو، امام خیر کون ہے؟ امام خیر وہ ہوتے ہیں جو راتوں کو جاگ کر عبادتوں میں بسر کرتے ہیں۔ تو قرآن نے یہ معیار بتایا کہ امام راتوں کو جاگ کر عبادتوں میں بسر کرتا ہے۔ اب مجھے دنیا انصاف سے بتائے، امامت کا مستحق وہ ہوگا جو زندگی بھر سوتا رہا، ایک شب جاگا بھی تو علم کی لالچ میں؟ یہ امامت کا مستحق وہ ہوگا جو ہمیشہ جاگ کر عبادتوں میں بسر کرتا رہا، ایک شب سویا بھی تو ایسے کہ جان پیغمبر کی حفاظت کا ضامن بنا۔ صلوات آواز بلند،
الذين يقولون هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. تیرہ آیتیں تھیں تمہید اسی آیت کے لیے قرآن مجید میں کہ امام خیر کی صفت بیان کرتے ہوئے اللہ نے فرمایا لوگوں ڈھونڈنے کی ضرورت نہیں, پریشان ہوئے ضرورت نہیں ہے, معیار تو خود قرآن جگہ جگہ بتا رہا ہے امام کون ہوگا. الذین یقولون, یہ لوگ وہ ہیں جو کہتے پروردگار ہماری اولاد اور ہماری ازواج کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دینا اور ہمیں متقین کا امام بنانا, ہمیں متقین کا امام بنانا. تو یہ پہلی منزل کہ اللہ نے امام کو تین معنی میں استعمال کیا, اہل خیر کے لیے استعمال کیا, اہل شر کے لیے استعمال کیا, اور بعض جگہ پہ مشترک استعمال کیا ہے. اب دوسرا مرحلہ جو زیادہ دلچسپ ہے, ایک تحقیقی چیپٹر ہے جو حوالے کر رہا ہوں مجلس کی عام نہج سے عام طریقوں سے ذرا سے ڈفرینٹ آپ کو لے کے آگے بڑھنا چاہ رہا ہوں کہ لفظ امام کو اللہ نے کتنی بار استعمال کیا ہے. عزیزان اکرام, اس کے پہلے بات یہ کہہ دوں کہ قرآن مجید بہت سی جہتوں سے معجزہ ہے, مختلف جہات سے معجزہ ہے. قرآن مجید اگر فساد کے اعتبار سے معجزہ ہے, بلاغت کے اعتبار سے معجزہ ہے, سائنسی لحاظ سے معجزہ ہے, علمی لحاظ سے معجزہ ہے, ادبی لحاظ سے معجزہ ہے, کلامی لحاظ سے معجزہ ہے, تاریخی لحاظ سے معجزہ ہے, عزیزان اکرامی مختلف جہات سے معجزہ ہے نا. تو ایک جہت اعجاز, خاص کر نوجوان بھائیوں کے بچوں کی توجہ چاہوں گا, خاص کر کے اپنے چھوٹے بھائیوں کی توجہ, قرآن عددی لحاظ سے بھی معجزہ ہے. آج کے دور میں قرآن کی اس جہت اعجاز کو سمجھنا زیادہ آسان ہے, عدد کے لحاظ سے معجزہ ہے. یعنی کیا؟ قرآن مجید جتنی بار قرآن مجید میں جو لفظ استعمال کیا گیا ہے نا, کسی نہ کسی مناسبت کے تحت استعمال کیا گیا ہے. جتنی بار جس لفظ کی ضرورت ہے اتنی بار مناسبت کے تحت استعمال کیا گیا ہے, اور ایک بار نہ لفظ زیادہ ہوا ہے نہ کم ہوا ہے. توجہ چاہ رہا ہوں. اور ایسے نہیں, بچوں کا ہوم ورک نہیں ہے کہ ایک لفظ دے دیا گیا اور کہا گیا بچوں سے کہ 10 sentences بنا کے لانا, اس سے 10 جملے بنا کے لانا, ایک جملہ اس نے جو دلی کے بارے بنایا, ایک لندن کے بارے بنایا. ایسا نہیں ہے, کوئی کنیکشن نہیں, کوئی رابطہ بھی نہیں. یہ میٹر کی محتوا کی کتاب ہے, الحمد سے لے کے والناس تک ایک سجا ہوا میٹر ہے, اور اس میں الفاظ کا استعمال عدد کے اعتبار سے بالکل بجا ہے, لیکن ایک لفظ بڑھا بھی نہیں, ایک لفظ گھٹا بھی نہیں, اور معنی میں کوئی خرابی نہیں آئی. توجہ چاہ رہا ہوں, بہت اہم میٹر حوالے کر رہا ہوں, پوری توجہ چاہوں گا. ایک لفظ نہ گھٹا نہ بڑھا, اور نہ معنی میں کوئی خلل آیا. معنی کے لحاظ سے پوری دنیا انسانیت اگر پڑھی لکھی ہے تو یہ مانتی ہے کہ قرآن سے بہتر میٹر آج تک کسی کتاب میں پیش نہیں کیا گیا. غیروں نے اقرار کیا ہے, میٹر اتنا پختہ ہے, محتوی اتنا پر معنی ہے. اور آپ دیکھیے الفاظ کا استعمال کیسے ہے, ایک لفظ بھی نہ کم ہے نہ زیادہ, ساری مناسبت مد نظر ہے. میں 4-6 مثالیں دے رہا ہوں تاکہ جو لفظ پیش کرنا چاہتا ہوں وہ بچوں تک اور جوانوں تک پہنچ جائے. لفظ امام کتنی بار قرآن مجید میں استعمال ہوا ہے, پہلے مناسبتوں کو دیکھ لیجئے گا, بہت کچھ فائدہ آپ کو. عزیزان اکرامی, انسانی زندگی کے دو رخ ہیں, ایک دنیا اور ایک آخرت. ایک دنیا اور ایک آخرت, یہاں جس ظرف میں ہم زندگی گزارنے سے دنیا کہتے ہیں, مرنے کے بعد جہاں ہماری زندگی کا آغاز ہوگا اسے آخرت کہتے ہیں, ہے نا؟ برابر کا دونوں میں رابطہ ہوا. پورے قرآن مجید میں خالق کائنات نے 115 مرتبہ کلمہ دنیا کا استعمال کیا ہے اور 115 ہی مرتبہ کلمہ آخرت کا استعمال کیا ہے. سب کی توجہ, سب کا ساتھ چاہوں گا. اور وہ زمانہ گیا کہ جب دعویٰ یہاں سے ہوتا تھا دلیلیں نہ پید ہوتی تھی, اب دعویٰ یہاں سے ہوتا ہے دلیلیں آپ کی جیبوں میں ہوتی ہیں. مجلس کے دوران بیٹھ کر کے واٹس ایپ چیک کرنا یا موبائل چیک کرنا یہ آداب مجلس کے خلاف ہے, لیکن ہم جو گفتگو کر رہے ہیں اگر اس میں کوئی چاہے تو ابھی چیک کر سکتا ہے. توجہ چاہ رہا ہوں, زمانہ گیا کہ چیک کرنا پڑے گا, ڈھونڈنا پڑے گا, گھر جا کے دیکھیے گا. ابھی میں کہہ رہا ہوں جو چاہے وہ چیک کر سکتا ہے. قرآن مجید کے اعجاز عددی کو ملاحظہ کرتے چلے جائیے, اور اپنے موبائل میں اگر دل چاہے تو چیک کرتے چلے جائیے, نہیں تو بعد میں چیک کر سکتے ہیں, ریکارڈ موجود ہے.
देखो
जब मुसीबत पे मुसीबत बढ़ती चली जाए ना तो समझ लेना कि अब मुसीबतों से छुटकारे का वक्त आ गया। परेशानी पे टूट न जाना, परेशानी पे परेशानी बढ़ती चली जाए ना तो समझना परेशानी से निजात का वक्त आ गया। इज़ा उज़ीफ़ अल-बला अला अल-बला काना मिन अल-बला याफ़िया। जब बला पर बला का इजाफा होता चला जाए तो समझ लेना कि बला से निजात का वक्त आ गया है। इज़ा उज़ीफ़ अल-बला। तो आपने देखा कुरान और हदीस से क्या समझ में आया, परेशानी एक है आसानी तीन है। परेशानी से पहले आसानी, परेशानी के साथ आसानी, परेशानी के बाद आसानी, तीन बराबर का रबता हुआ नहीं हुआ। यूसर और उसर में परेशानी को उसर कहते हैं, आसानी को यूसर कहते हैं। खाली के कायनात पूरे कुरान मजीद में 12 मरतबा कलमे यूसर का इस्तेमाल, 12 मरतबा कलमे उसर का इस्तेमाल किया है, 36 मरतबा कलमे यूसर का इस्तेमाल किया है। दोनों का तर्जुमा रहमान कभी रहीम कभी एक जैसा, बड़ी रहमत नाजिल करने वाला अल्लाह है ना, बड़ा रहमान और रहीम है। दोनों का तर्जुमा एक नहीं है। मैंने पहले अर्ज किया आम मजलिसों से जरा सा हट के आपको लेके चल रहा हूं, मेरे साथ थोड़ी देर चलिएगा आपको लुत्फ आएगा। जाने ग्रामी मजलिस इंशाल्लाह कुछ तोहफा लेके उठेंगे। अलबत्ता अभी तक इस तरीके से आपने गुफ्तगू समाप्त फरमाई उसके मैं शुक्रगुजार हूँ। थोड़ी देर और आपको मेरे साथ चलना है, हवाले कर रहा हूँ। रहमान और रहीम अगर दोनों का माना एक ही होता तो खालिक कायनात ने ये लफ्ज दो क्यों रखे। बलागत का तकाजा क्या है, बलागत का उसूल यह है कि लफ्ज कम हो माना ज्यादा हो। और कुरान मजीद खालिक नहज बलागत के खालिक का कलाम है। अल्लाह अकबर, अली के खुदा का कलाम है कुरान मजीद। तो जब अल्फाज कम हो माना ज्यादा हो ये बलागत का तकाजा है तो अल्लाह ने अल्फाज क्यों रखे ज्यादा, माना है कम। एक माना पहुंचाने के लिए दो लफ्ज क्यों रखा, सिर्फ रहमान कहता या सिर्फ रहीम कहता, बलागत के खिलाफ अल्लाह ने क्यों किया। तो अज़ीज़ाने ग्रामी इसका जवाब उलमा ने दिया, हम उर्दू में दोनों का एक ही माना कर देते हैं मगर अरबी में रहमान और रहीम में बहुत फर्क है। कई फर्क मुफस्सरीन ने बयान किए, मैं दो एक की तरफ इशारा कर रहा हूं। पहली बात तो यह है कि रहमान इसमें खास है, सिफत आम है, और रहीम रहीम इसमें आम है, सिफत खास है। छठे इमाम का जुमला हल पेश कर रहा हूं मैं। इमाम फरमाते रहमान इसमें खास है, सिफत आम है। इसमें खास का मतलब यह हो गया कि रहमान सिर्फ अल्लाह का नाम है, अल्लाह के अलावा किसी को रहमान कहना हराम है। याद रखना मेरे भाइयों, जहां तक हो सके पैगाम देना, अगर तुम्हारे हम मजहब लोगों में है ना, दूसरे फिरके के लोगों में किसी का नाम रहमान हो भी तब भी तुम कभी रहमान न कहना, अब्दुल रहमान कहना। इसलिए कि जैसे किसी को अल्लाह कहना हराम है वैसे रहमान कहना हराम है। रहमान और अल्लाह दो नाम अल्लाह का आलम है, मखसूस है अल्लाह का। अब्दुल्लाह कह सकते अल्लाह नहीं कह सकते, उसी तरीके से अब्दुल रहमान कह सकते रहमान नहीं कह सकते। रहमान मखसूस है अल्लाह का नाम है, इस्मुन आम वस्सिफतुन, इस्मुन खास वस्सिफतुन आम, सिफत आम है। लेकिन मतलब क्या हुआ सिफत आम है, रहमान में जो सिफत रहमत है ना ये आम है, ये मोमिनों के भी शामिल हाल है, काफिरों के भी शामिल हाल है। मसलन अल्लाह राजिक है ना, अल्लाह जब रिज़्क देता है रिज़्क जैसे आपको देता है ला इलाहा इल्लल्लाह वालों को, वैसे ही रिज़्क उनको भी देता है जो ला इलाहा के मुखालिफ है, उनको भी रिज़्क देता है। ये राज़िकियत जो है ना, पानी अल्लाह बरसाता है रहमत नाज़िल करता है, ये जो रहमत है ना ये रहमान में पाई जाती है, ये सिफत आम है। जो चाह रहा हूँ सिफत आम है, ये मखसूस नहीं है आपसे। लेकिन रहीम इसमें आम है, सिफत खास है। इसका क्या मतलब हुआ, रहीम आप अल्लाह के अलावा जिस
जिसको चाहे कह सकते हैं, अपने बेटे का नाम रहीम रख सकते हैं, अपने भाई का नाम रहीम रख सकते हैं। रहीम अल्लाह से मखसूस नाम नहीं है, अल्लाह के अस्मा हुस्ना में है, मगर जरूरी नहीं कि आप अल्लाह को कहें। अल्लाह का नाम आलिम है, आप किसी को भी कहें। अल्लाह का नाम करीम है, आप किसी को भी कहें। अल्लाह का नाम रहीम है, आप किसी को भी कहें। लेकिन सिफत खास है, इसका मतलब क्या हुआ कि रहीम में जो सिफत पाई जाती है ना, उसका ताल्लुक सिर्फ मोमिन बंदों से है। काफिरों तक वो रहमत नहीं पहुंचती। मसलन मग़फ़िरत, बख्शीश, अल्लाह अपने मोमिन गुनहगार बंदों को माफ करता है, काफिर गुनहगारों को नहीं माफ करता। बात पहुंच रही है? मोमिन बंदों को माफ करता है। ये जो मग़फ़िरत वाली रहमत है ना, ये रहीम में पाई जाती है। अच्छा इसको आप रोकते हैं यहाँ पर, मुझे इससे काम नहीं है। दूसरा माना, दूसरा फर्क रहमान और रहीम का, वो क्या है? रहमान में जो सिफत है, सिफत रहमत, उसका ताल्लुक सिर्फ दुनिया से है। तवज्जो, पूरा मजमा मेरे साथ है नहीं? रहमान में जो सिफत रहमत है, उसका ताल्लुक सिर्फ दुनिया से है। और रहीम में हमेशा बिस्मिल्लाह रहमान रहीम पढ़ते हैं ना, आप सब पढ़ते हैं ना, बिस्मिल्लाह पे कभी गौर किया? अगर नहीं तो जरा सा गौर कर लीजिएगा आज। बिस्मिल्लाह रहमान रहीम, रहमान में जो सिफत रहमत है, उसका ताल्लुक सिर्फ दुनिया से है। और रहीम में जो सिफत रहमत है, उसका ताल्लुक दुनिया से भी, आखिरत से भी है। मिसाल दोहरा रहा हूं वही वाली, अल्लाह राज, अल्लाह खालिक है, उससे मुशाबे मिसाल दूसरी, अल्लाह खालिक है, अल्लाह ने आपको और हमको खल्क किया है, पैदा किया है, यहां पैदा किया है, मैशर में दोबारा पैदा नहीं करेगा, मबूस करेगा। जो चाह रहा हूं कि जो खालिकियत वाली रहमत है ना, इसका ताल्लुक दुनिया से है, आखिरत से नहीं है। अल्लाह राजिक है, अल्लाह माफ, अल्लाह अल्लाह गफूर है, मग़फ़िरत करने वाला है। अल्लाह चाहे हमें यहां माफ कर दे, चाहे मरने के बाद माफ करे। मग़फ़िरत वाली रहमत यहां भी है, वहां भी है। तो खालिकियत वाली रहमत रहमान में है, जिसका ताल्लुक दुनिया से है। मग़फ़िरत वाली रहमत, इसका ताल्लुक दुनिया से भी है, आखिरत से भी है, जिसका रावता रहीम से है। कहां पहुंची? अब रहमान और रहीम में दो बराबर का रावता हुआ ना, पूरे कुरान मजीद में खालिक कायनात ने, मैथ आपके जहन में महफूज होगा, बहुत जल्दी कैलकुलेशन करते हैं ना, अब आपको अपनी समाज खुद आजमाना है, कितनी जल्दी आप कैलकुलेट करते हैं, यह आपका काम है। जुमला में हवाले कर रहा हूं, पूरे कुरान में खालिक कायनात ने 177 मरतबा कलमे रहमान का इस्तेमाल किया है, जस्ट डबल 354 मरतबा कलमे रहीम का इस्तेमाल, 354 मरतबा कलमे रहीम का इस्तेमाल किया है। जानने वाले जानते हैं, मुसलसल 12-14 दिन के सफर के बाद अभी पहुंचा हूं स्टेशन से, बस थोड़ी देर घर होते हुए इधर आ गया हूं, तो रात भर का सफर करके आया हूं, मेरी आवाज तो साथ नहीं दे रही है, लेकिन आपका साथ रहा तो 10 मिनट गुफ्तगू का कदा हो जाएगा। एक बार मिलकर सलवा मैटर, वक्त के लिहाज से तमहीद का 20% होगा सिर्फ। अजीजा ने ग्रामी रहमान और रहीम आपने देखा, और आसान मिसाल दे दूं, फिर जहां आपको ले चलना चाह रहा हूं वहां पहुंचने में लुत्फ आएगा आपको, तो वह हवाले कर रहा हूं, पेश करना ही चाह रहा था कि अल्लाह ने लफ्ज इमाम को कुरान में कितनी बार इस्तेमाल किया। दलील ये दे रहा हूं कि कुरान मोजिजा है अदब के लिहाज से, जो लफ्ज जितनी बार इस्तेमाल किया किसी न किसी मुनासिबत के तहत। अब सुनिए, साल में
में कितने दिन होते हैं? कितने दिन होते हैं? 365 दिन शमसी एतबार से दिन को अरबी में यौम कहते हैं। मेरे भाइयों चेक कर लेना, पूरे कुरान में खालिक के कायनात ने लफ्ज यौम का इस्तेमाल 365 मरतबा किया है। महीने कितने होते हैं? किसी मुल्क का किसी जबान का हो कितने महीने होते हैं? साल में 12 महीने ना। महीने को अरबी में शहर कहते हैं, शहर रमजान है, शहर कहते हैं। पूरे कुरान मजीद में खालिक कायनात ने लफ्ज शहर का इस्तेमाल 12 मरतबा किया है। जब कई यौम मिलते हैं, यौमैन दो दिन, अय्याम कई दिन, जब कई यौम मिलते हैं ना तो महीना बनता है। जमा तस्मिया अल्लाह ने 30 मरतबा इस्तेमाल किया है। 30 मरतबा कुरान में लफ्ज यौम जो अय्याम और यौमैन का इस्तेमाल किया है। ये सारी चीज आपके जहन में आ गई ना। अब नतीजा पेश कर दूं, लफ्ज इमाम देखिए कितनी बार इस्तेमाल हुआ। इमाम दो तरीके से इस्तेमाल हो सकता है, या इमाम सिंगुलर की शक्ल में या इम्मा प्लुरल की शक्ल में, जमा की शक्ल में। खालिक कायनात ने पूरे कुरान में लफ्ज इमाम को 7 मरतबा इस्तेमाल किया, लफ्ज इम्मा को 5 बार इस्तेमाल किया। दोनों को जोड़ा तो 12 की तादाद। अब अगर ये सारे इस्तेमाल महज इत्तेफाक है तो लफ्ज इमाम का 12 बार इस्तेमाल सिर्फ इत्तेफाक है। लेकिन ये सारे इस्तेमाल अगर एहतमाम मशियत और एजाज कुरानी की दलील है तो लफ्ज इमाम का 12 बार इस्तेमाल भी एहतमाम मशियत और कुरानी दलील के तहत है। इस्तेमाल ये महज इत्तेफाक नहीं है। आपके शौक को देखते हुए तो दिल चाहता है कुछ मिसालें और पेश की जाए कि अल्लाह ने किस लफ्ज को कितनी बार इस्तेमाल किया। मगर इशारे मैंने किए हैं, बाकी मजीद मुतालिया आपके हवाले करता हूं। कुरान पढ़िए, कुरान पढ़िए, अपने बच्चों को पढ़ाइए, कुरान समझिए, अपने छोटों को समझाइए। कुरान जो है ना मोजिजा है। जितना ज्यादा कुरान पढ़ते चले जाएंगे उतना ज्यादा कुरान पढ़ने के लुत्फ में इजाफा होता चला जाएगा, उतना ही जहन के तरीके खुलते चले जाएंगे। ऐसे ही थोड़ी ना कुरान का चैलेंज 1400 साल से बाकी है, उसे पेश नहीं कर पा रहा हूँ कि हो सके तुम सब मिल के मेहनत करो, हो सके तो एक आयत का जवाब ले आओ, एक आयत जितना हो सके पढ़े। सारे सवाल मेरी से एक जुमला और बीच में रुक के कहना चाहता हूं कि अक्सर अफराद ये सोचते हैं कि कुरान शुरू नहीं करें, सारे सवाल में आए बैठ के बातें करते रहते पीछे, कुरान शुरू कर देंगे और मुकम्मल नहीं कर पाए तो गुनहगार हो जाएंगे। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। एक आयत भी अगर पढ़ना पा सकते हो तो खोल के पढ़िए कुरान, एक आयत। ये कोई जरूरी नहीं है कि आपने पारा उठाया है मुकम्मल नहीं किया और रख गया तो गुनहगार। नहीं, कुरान के अंदर फक्र मा तयसर मिन कुरान, जितना मयसर हो जितना मुमकिन हो उतना पढ़ो। जैसा रमजान मुबारक अभी आ रहा है, रमजान में बहुत से लोग कुरान शुरू नहीं करते हैं क्योंकि बचपन से यह सुना है कि शुरू करो तो खत्म करो, इतनी रवानी नहीं है, इतना टाइम नहीं है, 30 पारे मुकम्मल नहीं कर पाएंगे, शुरू भी नहीं करते। नहीं, अरे ये बड़ों ने बुजुर्गों ने कुरान पूरा कराने के लिए तशवीकन और तरकीबन आपको इनकरेज करने के लिए कहा था कि आप पूरा खत्म कीजिए। इसका मतलब ये नहीं कि अगर आप खत्म नहीं कर सकते कुरान शुरू नहीं कीजिए, जितना पूरा नहीं हासिल कर सकते थोड़ा सा तो उसको हासिल कीजिए। तो सारे सवाब में ये गलत फहमी ना रहे कि हम पारा नहीं खोलेंगे। एक आयत अगर पढ़ सकते तो पढ़िए, जाने वाले को भी सवाब मिलेगा,
आपको मिलेगा, बाहर खड़ों के बात करने से बेहतर है ना। 300 आयत नहीं पढ़ सकते, 3 आयत पढ़ लीजिए। बाहर खड़ों के बात कर रहे हैं, पता नहीं शुरू करेंगे तो गुनहगार ना हो जाए। अल्लाह कैसे आपको अजाब नाज़िल करेगा? कुरान पढ़ने में सलाम पढ़े मोहम्मद जनाबे फातिमा जहरा से, इमाम हुसैन से अहद कर के उठिए कि हम कुरान रमजान में पढ़ेंगे, जितना मुमकिन होगा पढ़ेंगे। ऐसे भी पढ़े लेकिन रमजान में तो एक आयत पढ़ना वो या पूरा कुरान खत्म करने के बराबर है ना, इसलिए ताकीद है। तो आप अगर 6666 आयतें नहीं पढ़ पाते ना, तो मारे डर के शुरू नहीं करते और 600 आयतें भी नहीं पढ़ पाते कि 6000 नहीं पढ़ पाएंगे तो 600 भी नहीं पढ़े, उससे महरूम हो जाते। 600 आयतें पढ़ी ना तो समझिए 600 कुरान खत्म करने का सवाब मिल गया, जो उससे महरूम होंगे। ये कुरान मौजिजा है, कुरान में सब कुछ है। ला रब्बी वला यामसिन पूरा मजमा मेरे साथ चल रहा है, तो मैं हदिया देना चाहता हूँ कनीज़े ज़हरा की, मैं इससे वादा वफा कर रहा हूँ। आजीजाने ग्रामी, कुरान का दावा है ला रब्बी वला यामसिनिल्ला फी किताबी मुबीन, कुरान में सब मौजूद है, हर खुश को तर मौजूद है। कुरान छोड़ के कुछ अपनी जबान पे लाने की बंदे को जरूरत भी नहीं, अगर कुरान समझ ले तो। कुरान ऐसा मौजिजा है ना, मैं इजाजत कुरान ही पेश कर रहा था। कुरान ऐसा मौजिजा है, अगर आप अहद कर ले कि सिर्फ कुरान पढ़ेंगे खुदा आपको इतनी बुलंदी अता करेगा। शर्त यह है कि सामने वाला समझने की सलाहियत रखता हो। आपको इतनी बुलंदी अता करेगा, जिंदगी भर एक लफ्ज अपनी तरफ से न बोलिए, सारी जिंदगी पूरी हो जाएगी। मैं कुछ कह रहा हूं, अपनी तरफ से एक लफ्ज अदा न कीजिए, आपकी वर्डिंग बिल्कुल ना हो, सिर्फ वही लाई हो, जबान से दोहराते रहिए, जिंदगी गुजर जाएगी। वो कुछ कह रहा हूं, आपके अजहार नहीं पहुंचे। तारीख में ऐसी मिसाल नहीं है क्या? 40 साल तक, 40 साल तक फिजा ने अधम से लेके वन्नास तक बोला है, कुछ नहीं बोला, कुछ नहीं बोला। अगर अपने बेटों का नाम भी लिया है तो कुरान के सहारे लिया। तवज्जो चाह रहा हूं अजीजाने ग्रामी, आज चूंकि जनाबे ज़ैनब की शहादत की भी तारीख है, दिल तो ये चाह रहा है आपका भी हुक्म था, मगर मैं तफसील से नहीं जा सकता। वादा जाफर भाई से था आज की मजलिस के लिए, जनाबे फिज़ा के तस्करे का, मैं जिस फजा में चल रहा हूं उसी को लेके आगे बढ़ूंगा और 20 में आपका हुक्म इंशाल्लाह वाला पूरा हो जाएगा। अजीजाने ग्रामी, फिज़ा आप हमेशा सुना है कि जनाबे फिज़ा कुरान से बातें करती थी। आज आपने कुरानी फजा मेरे साथ सफर किया है ना, निगाहें बेदार है समातों के साथ, तो मैं एक मिसाल पेश कर रहा हूं आपके सामने कि फिज़ा कुरान से कैसे बातें करती थी। बस आपसे इतनी गुजारिश है कि तोहफे को मजलिस के नुक्तों के तरीके सुनिएगा, ताकि मुझे लगे नहीं कि मैंने आम मजलिस से जरा अलग रास्ता अपनाया है तो वो आपको बोर कर रहा है। एक बार मिल के सलाह पैदा मोहम्मद अजीम को शाहवाले कर रहा हूं। हमेशा आपने सुना ना कि जरा फिज़ा कुरान से बातें करती थी। मिसाल पेश करूं कि कैसे बातें करती थी, एक मुकालमा पेश कर रहा हूं, बहुत लुत्फ आएगा आपको। बुजुर्गों से खास दुआ चाहूंगा यहां पर। अजीजा ने ग्रामी, एक मुसाफिर है, वो एक रास्ते से गुजर रहा है, दिल ये चाह रहा था कि जनरल फिज़ा के कुछ हालात पेश करूंगा। सरजमीन हिंद से या सरजमीन सूडान से लेकर सरजमीन हबशा तक पहुंचने की दास्तान फिज़ा, फिर सरजमीन हबशा से लेके
सरजमीन हिजाज तक आने की वाकया, ये बड़ी दिलचस्प दास्ताने हैं, फिर कभी पेश करूंगा। आज वक्त खत्म हो गया तो लिहाजा फिजा का सिर्फ एक वाकया। जनाबे फिजा बड़ी अजीम खातून है। अजीजो ये समझ लीजिएगा कि जिसको चार चार मासूम इमाम मां कह के पुकारे तो मामूली नहीं हो सकती खातून, वो खातून मामूली नहीं हो सकती। आपको पता है ना फिजा के सिलसिले वाकया सुनने से पहले एक जुमला सुन लीजिए ताकि आप सब फर्स्ट में आ जाए। फिजा किस अजीम खातून का नाम है? सलमान फारसी के बारे में पता है ना आपको? ईमान के 10वें दर्जे पे। अजीजा ने ग्रामी हमारे इमामों को शामिल नहीं कर रहे, रवायत को हटा दीजिए। नबी से लेके आज तक कोई बंदा पैदा नहीं हुआ जो ये कह सके कि सलमान के ईमान के आसपास हमारा ईमान है। मैं कुछ कह रहा हूं, आसपास ईमान के 10वें दर्जे में फायज है सलमान। और 10वां दर्जा कैसा है? ये स्कूलों का ग्रेड नहीं है, अजीजों वहां का ग्रेड नहीं है, बच्चों का 9 और 10 नंबर। मिसाल दे दूं, इजाजत है? अगर आप इजाजत दें तो सलमान और अबू ज़र के 9 और 10वें दर्जे के फर्क को मैं 2 मिनट में आपके हवाले कर दूं। एक बार मिल के सलमान पर आप सलमान खाना बना रहे, देखची चढ़ी हुई है किस पर? आग पर, अंगेठी पर। अजीजा ने मोहतरम महसूस कीजिएगा ईमान के 10वें दर्जे में यानी क्या? खाना बनाते हो अबू ज़र बैठे बातें करो ईमान नवे, जनाब अबू ज़र ईमान के 9वें दर्जे पर। अब सुनिए, 9वें दर्जे का सहाबी 10वें दर्जे के सहाबी के सामने बैठा है। सलमान खाना बना रहे, खाना बनाते बनाते पतीली रुकी, ग्रेवी वाला सालन वाला कुछ आइटम बना रहे, पतीली उलट गई जमीन पे, कफगीर से चला रहे, उल्टी एक कतरा भी सालन का जमीन पे नहीं गिरा। शेख मुफीद की किताब अजला निगरामी अल इख्तिसास में मैंने अपनी आंख से रिवायत पढ़ी है। और शेख मुफीद सैयद मुर्तजा सैयद रूजी रजी शेख तूसी को उस्ताद है। शेख मुफीद की बात पे शक करना मेरी नजर में इमाम की बात पे शक करने के बराबर है। शेख मुफीद ने लिखा है, खाना बना रहे, पतीली उल्टी, सारन का एक कतरा जमीन में नहीं गिरा, उठाया पतीली फिर रख दिया अंगेठी के ऊपर चूल्हे पर, चलाने लगे कफीर से। अबू ज़र घबराते हुए नबी के पास आए। मौलाजो अली वालो जुमला सुनना, घबराते हुए आए नबी के पास और नबी से कहने लगे, या रसूल अल्लाह सलमान को पता नहीं क्या हो गया है, क्या हुआ? अजीबो गरीब कारनामे करने लगे, का क्या देख लिया तुमने? कहा कि खाना बना रहे थे, पतीली उल्टी सीधी की रख दिया, फिर पकाने लगे, मुझसे बात करने लगे, एक कतरा जमीन पे नहीं गया। कहा जाओ सलमान को भेजो। सलमान नबी के पास हुजरे में आए, अबू ज़र से कहा बाहर जाओ, चुमने की कदर करना नहीं हो। नबी सलमान से कहते हैं, या सलमानो इरहम अला अखीक, ऐ सलमान अपने भाई अबू ज़र पर रहम खाओ। अपने भाई अबू ज़र पर रहम खाओ। किस चीज की रहमत थी ये? क्या ये काम देख कर क्या वो अबू ज़र की जान को खतरा था? काहे को खतरा था? जान नहीं, अबू ज़र के ईमान को खतरा था। मैं कुछ अर्ज कर रहा हूं, पता ये चला कि ईमान के 10वें दर्जे का सिपाही सहाबी अगर अपनी हकीकत ईमान के 9वें दर्जे वाले पे खोल दे तो उसका ईमान डगमगाने लगे। अजीजाने गिरामी अब समझे जो सलमान ने कहा था मस्जिद से आने के बाद मैं नहीं पहचानता कौन है, और अब समझे नबी की उस हदीस को कि अली को किसी ने नहीं पहचाना सिवाय मेरे और खुदा के। अरे जब 10वें दर्जे के ईमान वाले की हकीकत 9वां दर्जा बर्दाश्त ना कर सके तो जो कुल्ले ईमान है।
दसवें दर्जे में फायज है उसको छुपाने को कह रहे हैं नबी, सलमान अपने को छुपाओ। और किस पे छुपाओ? ऐरू गैरू पे नहीं, अरब के मजदूरों पे नहीं, अबूजर पे छुपाओ, मिल्कार पे छुपाओ, माल पे छुपाओ। तो अली ने कितना अपने को छुपाया होगा। छुपाने पे ये हाल था, जो जरा सा समझने में बहक गए वो खुदा कह बैठे। छुपाने पे ये हाल था। अब वो सलमान जंगे खंडक में ईमान का ये आलम है। अजमत किस्सा पेश कर रहा हूं, पूरे मजमे का साथ चाहूंगा। खंडक में यही सलमान नबी से जन्नत पा चुके हैं, आपको पता है ना, इसी दुनिया में जन्नत मिल गई है सलमान को। जंगे खंडक आपके जहन में होगी, वाकई दो रहा हूं। अब तो सलमान एक दिन फिज्जा से कहते हैं, फिज्जा ये बताओ पहले तुम जन्नत में जाओगी या पहले मैं? वो जो दुनिया में जन्नत पा चुका है उसने ये पूछा, पहले तुम जन्नत में जाओगी या पहले मैं? तेरे सैयदा की कनीज की मारफत देखिए। फिसा कहती, सलमान जन्नत में जाने की तमन्ना तुम करो, मैं तो रहती ही जन्नत में हूँ। चूंकि वो सवार था घाई पे था उस जमाने की, ये पैदल थी, लिहाजा तुम सलाम करो मुझे, तुम सवार हो मैं पैदल हूं पियादा हूं, कुल सलाम फसोफ तालम सलाम करो, जान लोगे कि मैं कौन। उसने सलाम किया, जवाब सलाम किया और उसका पूछा कि आप इस सहरा में अकेले क्या कर रही है, जंगल में बयाबान में अकेले क्या कर रही है? आए फिर पढ़ती है, मन यहदिल्लाह जिसकी अल्लाह हिदायत कर दे उसे कोई गुमराह नहीं कर सकता। ईसा ने क्या कहा वो तो आप समझ गए ना, वो अरब भी समझ गया कि रास्ता गुम हो गई, गुम कर गई है, रास्ता भटक गई है। पूछा, अब यहाँ पर थोड़ा ठहरता है, आयत जब जवाब मिलता है ना फौरन फौरन का फौरन, तो घबरा जाता है, सोचता है कहीं मेरा पाला जिन्नात से तो नहीं पड़ गया, पता नहीं इंसान है जिन्नात क्या है। पूछा, आप है क्या, कौन सी मखलूक है जो पूछता हूँ, कुरान पढ़ती है? तो जनाब फिस्सा
फिर कुरान की आयत सुनाती है। जैसे ही पूछा इंसानों में से जिन्नातों में से, कुरान पढ़ के सुनाती है, फिर से कहती है या बनी आदम खुजू ज़ीनतकुम इंदा कुल्ले मस्जिदिन, अरे फरसंदाने आदम, आदम के बच्चों जब मस्जिद में और इबादत गाहों में जाओ तो सज सवार के जाओ, अपनी हुलिया बना के जाओ। ये भी पैगाम है फिसा का कुरान के हवाले से कि मस्जिदों में, मामबारों में, मजलिसों में ऐसे मत आ जाओ, अपने को सवार के जाओ, है ना, इसलाह करके जाओ, बन ठन के जाओ, पार्टियों में जाओ, जैसे भी, वो इस्लाम का हुक्म नहीं है। मस्जिद में आओ, इमामबाड़े में आओ तो खुशबू लगा के आओ, तुम्हें देख के लोग तुम्हारे पास बैठना पसंद करे, दूर न जाए। सलाम पर मोहम्मद बनी आदम कहा तो समझ गया कि इसका मतलब आदम की औलाद है, ये इंसान है। थोड़ा सा दिल वापस आया अपनी जगह पे, दिल ठहरा कि हम इंसान से बात कर रहे हैं। पूछा कि कहां से आ रही है, अब कुरान की आयत सुनाई, युनादौना मिन मकानिन बईद, ये लोग वो हैं जिन्हें महशर में बहुत दूर से पुकारा जाएगा, बहुत दूर से बुलाया जाएगा, बईद तो समझ, मकानिन बईद समझ गया कहीं दूर से आ रही है। पूछा कहां जा रही है, मेरे भाइयों सिर्फ आयत पढ़ूंगा, मेरे साथ आना, कहां जा रही है, जनाबे फिस्सा ने आयत हज सुना दी, वलिल्लाहि अलन्नासि हिज्जुल बैत मन इस्तता इलैहि सबीला, जिसके अंदर हज की सलाहियत है वो हज पे जाए। यहां से हज करके उठिएगा, आप में से जिनके अंदर भी सलाहियत है हज के लिए जाइए, इसलिए कि अगर हज की सलाहियत है और हज पे गए बगैर मर गए तो नबी ने फरमाया है मजूसी और नसरानी की मौत है, मुसलमान नहीं है। हज करने की सलाहियत रखने वाला बगैर हज के मर जाए तो मुसलमान नहीं मरता। लिहाजा जिनके पास पैसे हैं वो फर्श अज़ा पे अभी हज करे, इस साल अगर रास्ता खुला रहा तो इसी साल हज करेंगे वरना अगले साल। पैसे नहीं है तब भी अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह मुझे हज की सहादत नसीब फरमा दे, अल्लाह खैर से इंतजाम करेगा, खैर से इंतजाम करेगा हज का, है हज में जाए। अच्छा पूछा कितने दिन से रास्ते में है, कितने दिन से सफर में है, कुरान की फिर आयत पढ़ी, मैं दो चार आयतें पढ़ दूं, अगर आप चाहते हैं दो चार आयतें पढ़ दूं तो एक बार मिल के सलो अपने पास, लेकिन थोड़ी देर आपको जनाबे सुखरा और देना है। जनाबे फिजा से पूछता है कितने दिन से सफर में है, कुरान की आयत पढ़ती है, लगत अल्लाह ने आसमान और जमीन को अपने इरादे के तहत छह दिन में पैदा किया है, कुरान की आयत पढ़ती है, لقد خلقنا السماوات والارض وما بينهما في سته ايام, اللہ یہ کہتا ہے ہم نے آسمان اور زمین اور اس کے درمیان جو کچھ ہے اسے چھ دن میں بنایا ہے۔ مسافر سمجھ گیا چھ دن سے سفر میں ہے, اب جب دیکھا چھ دن سفر میں اکیلی ہے, بھوک لگی ہوگی, پوچھا کھانے کی ضرورت تو نہیں ہے, بھوکی تو نہیں ہے, فضا کہتی ہے کہ وما جعلناهم جسدا وما جعلنا لهم جسدا ला याकुलून, हमने इंसानों के बदन को ऐसा नहीं बनाया है कि उन्हें खाने की जरूरत ना हो। आप थके तो नहीं, पीछे का मतलब मेरे साथ है या नहीं, हमने इंसानों के बदन को ऐसा नहीं बनाया कि उसे खाने की जरूरत ना हो। मुसाफिर समझ गया भूखी है, खाना पेश किया, जब खाना पेश कर दिया तो उसके बाद हज पे जाने लगे, कहा मैं भी हज पे जा रहा हूं, आइए मेरे साथ साथ। अगर सवारी पे है वो पैदल चल रही है, जरीफा है फिस्सा, धीरे धीरे चल रही है, इसको देर हो रही है, कहता जरा तेज आइए। कुरान की फिर एक आयत पढ़ती है, ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह किसी को उसकी तवानाई से ज्यादा जहमत नहीं देता, उसकी ताकत से ज्यादा जहमत नहीं देता, जिसके अंदर जिसकी जितनी इस्तेदात है उतनी जहमत देता है। समझ गया कि चल नहीं पा रही है तेज, का मेरे साथ बैठ जाइए, मेरी माँ और बहनों खुसूसी पैगाम आपके लिए है, जनाब फिसा का
आप सब कनीज़े ज़हरा हैं, फर्शियाज़ा से कनीज़े ज़हरा का पैगाम लेके जाइए, दूसरों तक पहुंचाइए। मुसाफिर कहता है पूरी है मगर जवाब सुनिएगा, मुसाफिर कहता है मेरे साथ आइए, हमारे साथ सवारी में बैठ जाइए। कुरान की आयत पढ़ती है लौकाना फीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाह लफसदता, अगर दुनिया में अल्लाह के अलावा कोई और खुदा होता, दो खुदा होते तो जमीन और आसमान फासिल हो जाते, दुनिया मिट जाती, खराबी आ जाती। समझ गया नामहरम है, इस सवारी पे ये दो नामहरम एक साथ नहीं आ सकते है। सवारी में बैठने से मना कर दिया, इमाम का कौल है छठे इमाम का, रबी अकरम की भी हदीस इससे मिलती जुलती है कि जिस जगह पर दो नामहरम एक साथ होते हैं, महरम नहीं है नामहरम, हत्ता कजन भी, हमारे यहाँ कजन को लोग समझते हैं कि ये भाई है बहन, नहीं, जो सगे भाई बहन नहीं है वो सब नामहरम है। कहने की बात है कि भाई है, आपकी अम्मा उसको बेटा कह सकती है, वो आपका भाई नहीं है, उसकी उसके साथ आपकी शादी हो सकती है, जिसके साथ शादी हो सकती भाई कैसा, जिसके साथ शादी हो सकती बहन कैसी। ये सब शैतानी खुराफात है जो फैलाए जाते हैं। अजीजाने ग्रामीण, इस्लाम से रहम को कहता तब तो करते नहीं है, मैं कुछ कह रहा हूँ रिश्तेदारों को कजन इन कजन, पता नहीं रिश्तेदारों के रिश्तेदार से भाई हो जाते हैं। गांव में हमारी अम्मा की या हमारे अब्बा की दादी ने इनके किसी रिश्तेदार को अपना भाई कह दिया था उसकी औलाद से, हमारे घर के तरीके से। इमाम ने फरमाया, नबी ने फरमाया, जहां दो नामहरम इकट्ठा होते हैं वहां तीसरा शैतान होता है, तीसरा शैतान होता है। फिर सब बूढ़ी है 70 प्लस में है, फिजा ने उसके साथ बैठने को मना कर दिया, नहीं नहीं, आज स्कूटी पे स्कूटर पे कोई किसी साथ बैठ जाता है, है? सब है जानने पहचानने वाले, गांव के मोहल्ले कितने समझदार, किस किस बहाने से हम हराम में पड़ते हैं। न बैठाने वाले को शर्म आती कि अल्लाह देख रहा है, ना बैठने वाले को शर्म आती कि अल्लाह देख रहा है। कैसे हम गुलाम हुसैन है और कैसे गुलाम है, कैसे कनीज़े ज़हरा, मुझे नहीं मालूम, हम कितना भूल चुके हैं। आज तो ये सब बातें मौलवी लोग मुंबई पे कर भी नहीं पाते हैं, इसलिए कि सामने वालों से डर लगता है। पता है सारे मौलवियों को, सारे अवाम को, कि दाढ़ी मुंडाना वो गुनाह है कि जिस पे लोग गवाह बना रहे दूसरे लोग, और दुआए कुमैर के झोला से बात साबित है कि अल्लाह उन गुनाहों को तो माफ कर देगा जो हमने और आपने खलवत में किया है, लेकिन जिस गुनाह में दूसरों को गवाह बना दिया है वो गुनाह माफ नहीं होगा। मगर मौलवी की हिम्मत नहीं कि निम्बा से पढ़े, क्या करें हम, हमारी मजबूरी है, हमें आप पैसा देते हैं, हमें अल्लाह तो पैसा देता नहीं है, अल्लाह तो राजी है नहीं, आप राजी कर दो, पढ़े कैसे, आप नाराज रहेंगे, खत्म हो गया रिवाज मिंबर से पढ़ने का मिस गैदरिंग के खिलाफ। शादियां कैसी हो रही है कसम खुदा की, हमारे मुआशरे में हमारे जैसे तालिबे इल्मों को उन शादियों में जाने में घिन आती है, माफ कीजिएगा सही बात, मैं इस लफ्ज का इस्तेमाल कर रहा हूँ, घिन आती है। तो जमाने का इमाम कैसे आएगा अपनी हमारी बेटी की हमारी बहन की शादी में, हम क्या कर रहे हैं, कभी सोचा हमने किस इमाम को बुला रहे हैं। फिजा कहती है तू ना मेरा, मैं तेरे साथ नहीं बैठ सकती, मना कर दिया, वो समझ गया, अब सवारी उसके हवाले कर दिया, खुद पैदल चलने लगा, शरीफ इंसान था, पैदल चलने लगा, पीछे पीछे चल रहा है सवारी, फिजा बैठी, जैसे ही फिजा सवारी बैठी, अब आयत समझते हो ना समझते हो, मगर ये आयत तो कुरान अपनी अलमारी अपनी गाड़ी में चाहे जीनत के लिए लटकाते जरूर है। सुभान अल्लज़ी सख़रा लना हाज़ा वमा कुन्ना लहू मुक़रिनीन वइन्ना इला रब्बिना लमुनक़लिबून, पाक व पाकीज़ा है वो ज़ात जिसने हमारे कब्जे में इसको करार दिया है, और हम तो इस पे कुदरत नहीं रखते थे। आयत सफर पढ़ देती है, अब चलने लगता है, गुफ्तगू खत्म कर दी मैंने, चलने लगता है। याद रखिएगा मैंने फिजा की ये जो 10 मिनट की गुफ्तगू आपके सामने पेश की है, 10 मिनट के अंदर कम से कम एक घंटा चाहिए होता है, मगर मैंने वक्त को देखते हुए समेट दिया है।
थोड़ा सा तो एक जुमला पैगाम दे दिया, वो मेरा फर्ज था। अब आइए गुफ्तगू खत्म कर रहा हूं। जनाब फिजा चलने लगती है, वो पूछता काफिले में कोई है जो आपको जानता हो? तवज्जो, जिस बेदारी सुना फजाइल का, उसी फजाइल का वही अंदाज फिर से वापस लाइए मसाइल से कबल। अभी वो फिजा से पूछा कोई है काफिले में जो आपको जानता हो, जिस काफिले से आप बिछड़ गई है? जरा फिर सब पे दर पे कुरान की चार आयतें पढ़ती हैं। इसकी डिटेल जो चाहे मुझसे बाद में बात कर सकता है, मैं फिजा की फैमिली पे आपसे गुफ्तगू बाद में कर लूंगा। अभी आयतें सुन लीजिएगा, चार आयतें फिजा पढ़ती हैं। वमा मोहम्मदुल इल्ला रसूल, वमा मोहम्मदुल इल्ला रसूल, या यहया खुज़िल किताबा बिकुव्वतिन, मोहम्मद के अलावा कोई रसूल नहीं, यहया अल्लाह की किताब को मजबूती से थामो, या मूसा इन्नी अनल्लाह, ऐ मूसा मैं तुम्हारा रब हूँ, या दाऊद इन्ना जअलनाका खलीफतन फिल अर्ज, ऐ दाऊद हमने जमीन पे तुम्हें अपना खलीफा बनाया है। चार नाम लिए, मोहम्मद, यहया, मूसा, दाऊद। ये मुसाफिर समझ गए चार काफिले में इसके जानने वाले हैं। पूछा ये कौन है? मामिनो आयत पढ़ी, अलमालो बल बलूनो जीनतुल हयात दुनिया, जो माल और बेटे हैं ये दुनिया की जिंदगी की जीनत होते हैं। अब ये चार नाम माल तो है नहीं, समझ गए चार इनके बेटे हैं। काफिले से मुतसिल हो गई और अपने बेटों से खिताब करते हुए कहती है, अब इस आयत को पेश करने के लिए मुझे 5-6 मिनट की तमहीन चाहिए थी, मगर नहीं पेश कर रहा हूं, फिर कभी अर्ज करूंगा। जनाब शुएब की बेटियों ने जनाब मूसा के लिए जो जुमला कहा था कुरान में है ना, वो जुमला दोहराती है। अजीजो कहती है कि या अबस्ताजिर हो इन्ना खैरा मन इस्तजरता मन इस्तजर तल कबीर अमीन, ऐ बाबा इसको मूसा को उजरत दे दीजिए जो हमारे लिए पानी भर करके ले आया है, और इसको हो सके तो अपने पास उस अपने पास मजदूर बना के खादिम बना के रख लिए, इसलिए कि ये कुदरत वाला है और ईमानदार और शरीफ भी है, यह आपके बुढ़ापे का सहारा बन सकता है। बेटे समझ गए कि मेरी माँ इस साथी को उजरत देने की बात कर रही है। बेटों को पता नहीं कि इसने क्या क्या रास्ते में मेरी माँ के साथ नेकियां की हैं। बेटों ने जो उजरत दी वो माँ को कम लगी। कुरान की खुद फिर एक आयत पढ़ती है, अल्लाहु युज़ाइफु लिमन यशा, अल्लाह जिसको चाहता है बढ़ा के देता है। सुनी, मैं चाहता हूं अपनी समाज पे हुस्न समाज पे मोहर ताई सब करने के लिए एक बार जीती जाती सब आपने बाज बरत। बेहतरीन अंदाज से साथ दे और हौसला बढ़ाया है और आपने बेहतरीन अंदाज से जवाब दिया है इसके नारे का, लेकिन मेरी एक बार और रिक्वेस्ट है इस बच्चे की और तमाम बच्चों की सलामती के लिए एक बार और सलाम पर बना दे। आपने एक गुफ्तगू सुनी है, मैंने 10-15 मिनट पेश कर दिया है, ये पूरी जिंदगी थी फिजा की 40 साल तक। फिजा, अब मैंने आपके सामने रखा कि ये फिजा वो है जिन्होंने सलमान से क्या कहा था कि तुम जन्नत में जाने की तमन्ना करो, मैं तो रहती ही जन्नत में हूं, रहती ही जन्नत में हूं। जो फिजा खान ए सैयदा को जन्नत समझती हो, और क्यों ना जन्नत समझे, और क्यों ऐसा हो कि फिजा इसे छोड़ के वहां जाने की तमन्ना करे, जब वहां की चीजें बवक्त जरूरत यहां मंगा सकती है। वो फिजा क्यों ख्वाहिश करेंगी भला कहीं और जाने की इस घर को छोड़कर के? यही वजह है कि हबश की शहजादी, अलबत्ता उसके पीछे का बैकग्राउंड इंडिया या सूडान की शहजादी का है,
वो पेश नहीं कर सका मैं। हबश की शहजादी के नाम से मशहूर है, हबश की शहजादी इस घर की कनीज बन के रही। इख्तियार ऐसा हो गया कि जमीन से ज्यादा आसमान पे तसल्लुत है। और आप फातिमा जहरा सलामुल्लाह अलैहा के जाने के बाद जब बीवी दो आलम की जाई जनाबे ज़ैनब कुबरा ने फरमाया कि मां की कमीज पिज्जा, अब आपको इख्तियार है, आप चाहे यहां रहे चाहे वापस अपने कबीले चले जाए। आई दिन इस कबीले से वो कबीले नौबा है, इसीलिए फिज़ा को फिज़ा नौबिया कहा जाता है। आप अपने कबीले वापस चले जाए। अब मैं यहां से फिज़ा का जिक्र कर चुका हूं ना, फिज़ा और जनाबे ज़ैनब की तारीख है, दोनों को साथ लेके थोड़ी देर चलना चाहूंगा। जनाबे ज़ैनब ने कहा मैं कभी फिज़ा आप वापस चली जाए, मां चली गई, अब आप अपने कबीले वापस चले जाए, आपको इख्तियार है। फिज़ा ने हाथों को जोड़ के वो ज़ैनब जिसको पाल पाल के परवान चढ़ाया था उस ज़ैनब से कहा कि मैं अब जाऊं तो कहां जाऊं, मुझे इससे बेहतर जगह कहां मिल सकती है, इस घर से बेहतर मकान मेरे लिए क्या हो सकता है। जिस घर को जन्नत समझती हो फिज़ा, यकीनन मैं समझता हूं जनाबे फिज़ा की कनीज थी वो जाने वाली। कसम खुदा की अगर हम अंबर के गुलाम हो जाएं, ये पहने और जाने वाली खातून आपकी वालदा आपके शरीके हयात ये फिज़ा की कनीज हो जाए तब भी बहुत बड़ी बात है हमारे लिए, है ना अज़ीज़ाने ग्रामी। इस दर से वाबस्तगी ये गुलाम ये कनीज कभी छोड़ते नहीं है। ये सलीका कहां से मिला हमें, हमें कंबर से मिला, बहनों को फिज़ा से मिला। फिज़ा ने कहा नहीं, हम इस दरवाजे को छोड़ के नहीं जा सकते, हमेशा ज़ैनब और हुसैन की खिदमत में रही। यहां तक कि रिवायत के अल्फाज है चंद घंटे के लिए भी ज़ैनब और हुसैन कहीं जाते थे फिज़ा साथ जाती थी, फिज़ा साथ जाती थी। आपकी आवाज़ें क्या मालूम होगी ना, पूरा मजमा चीख चीख के रोएगा। मुझे चंद मिनट मसाय पढ़ने दीजिए, शहादत की तारीख दी अज़ादारों। यहां तक के काफला करबला जाने लगा। ज़ैनब ने चाहा फिज़ा ज़ईफ़ा है, सफर की सोबतें बर्दाश्त नहीं कर पाएगी, फिज़ा मदीने में रुक जाए। हाथों को जोड़ के हुसैन के पास आ गई, शहजादी से कह दीजिए मुझे अपने से जुदा न करे। करबला करबला आ गई। फिज़ा की वफादारी के दो तीन मंजर पेश कर रहा हूं, जब सोचोगे अज़ादारों रोगी गिरिया करोगे। मुझे यकीन है आज भी तुम्हें आशूर के तरीके से रोना आएगा। कयामत के मंजर पेश करना चाहता हूं, दो तीन मंजर जल्दी जल्दी वफाए फिज़ा के। रिवायत कहती है 11वीं मुहर्रम को जब लुटा हुआ हुसैनी काफिला करबला से चलने लगा ना, तो ज़ैनब ने एक एक बीवी को ऊंटों की नंगी पूंछ पर सवार कराया। जब सबको सवार करा चुकी ज़ैनब बची और फिज़ा, तब माँ की कनीज़ फिज़ा आइए आपको सवार करा दूं। फिज़ा फौरन पीछे हटी, बीबी अरे ये गुस्ताखी मैं कैसे बर्दाश्त करूं, शहजादी के हाथों कनीज सवार होगी, मैं सवार कराऊंगी। मगर वफादारी फिज़ा महसूस कीजिए। ज़ैनब ने एक वास्ता दिया, कहा माँ की कनीज फिज़ा आपको अम्मा के हक की कसम आ जाएगी। और जैसे ही फिज़ा को फातिमा के हक की कसम दी, फिज़ा तेजी से आई, सर को झुका लिया, सवार हो गई, ऊंट की नंगी पूंछ पर फिज़ा सवार हो गई। अब अकेली ज़ैनब बची है। अल्लाह अकबर। ज़ैनब की शहादत हज़रतों जुमला हवाले कर दूं, दिल चाहे तो फातिमा को पुरसा दे दो ज़ैनब का। जब ज़ैनब अकेली बची थी ना, उस वक्त एक मतलब ज़ैनब ने तराई करो किया, अब्बा अरे वो मदीने से चले थे तो वादा किया था, जिस शाम से ले जा रहा हूं उसी शाम से रहूंगा।
अपने माले को दुलारा खुतबा दिया। अजादारो माले को दुलारा खुतबा, खुतबे से तलातुम बर्पा हो गया, इनकलाब बर्पा होने लगा दरबार शाम में। यजीद ने हुक्म दिया इस बीवी को कत्ल कर दिया जाए। अजादारो आप सब गिरजा करेंगे, आपने गिरजा किया, मगर जो अब तक नहीं रो सका है ना उसकी आंखों में आंसू आएगा जरूर, आवाजें गिरिया बुलंद होगी जरूर। कयामत का जुमला पढ़ा मजेदारों, सैनब के खुद पे से तलादों पर हुआ, यजीद ने हुक्म दिया इस बीवी को कत्ल कर दिया जाए। अल्लाह अकबर, जल्लाद तलवार लेके आगे बढ़ा, सैनब को शहीद करना चाहता है कि एक मतलब वफादार फिज्जा सामने आ गई। फिज्जा सीना सिपा बन के खड़ी हो गई। फिज्जा ने कहा किसकी बजाय जो मेरे होते हुए मेरी शहजादी पे तलवार चलाए, हुक्म फिज्जा को मार डाला जाए। फिज्जा के कत्ल का हुक्म सादर हुआ, जल्लाद फिज्जा की तरफ तलवार लेके बढ़ा। फिज्जा ने क्या देखा कि यजीद की पुश की जाने हबश के गुलाम 40 गुलाम नंगी तलवारें हाथों में लिए हुए हैं। फिज्जा ने हबशी गुलामों को खिताब किया, तुम्हारी गैरत को क्या हो गया है? तुम्हारे कबीले की खातून पर तलवार चलाई जाए, तुम तमाशाई बने हो। मैं ये कहना था 40 गुलाम नंगी तलवारें लेके आ गए यजीद, जल्लाद को रोक ले वरना दरबार में खून की नदी बह जाएगी। यजीद ने जल्लाद को वापस बुलाया, जल्लाद वापस हुआ, अली की बेटी ने नजफ का रुख किया, एक मशकी
इजहार करता था, फिजा पानी फिराते थे। अजादारों मेरी आवाज पहुंचे न पहुंचे, तुम्हें सकीना की मुसीबत को याद करके यहाँ बिक्रिया करना है। जब प्यास का इजहार करता था पानी देती थी, मुसाफिर पानी पी के हदिया पेश करना चाहता था। जब मुसाफिर कोई हदिया देता था कहते थे मुझे हदिया नहीं चाहिए। जब कोई शरीफ मुसाफिर इसरार करता था उसकी उजरत देने के लिए, तो सुनो क्या बता रहा हूँ, फिजा क्या कहती थी, फिजा कहती थी भाई अगर तुझे तू इस पानी के बस कुछ देना चाहता है मैं इतना कर ले, करबला करो कर ले, 6 महीने के बच्चे की प्यास को याद कर ले, जिंदा ने शान करो कर ले, 4 साल की बच्ची को हाय प्यास कहते कहते दुनिया से रुखसत हो गई। आखिरी जुमला अदा करो कि ये तो रोक नहीं, मैं जिस काम कर रहा हूं फिजा का यही रोज का दस्तूर था। यही काम करते करते फिजा एक रोज दुनिया से रुखसत हो गई। दरिये वालों में ये शोर हो गया, वो बीबी जो हुसैन के नाम पे पानी पिलाती थी वो मर गई है, चलो उसके गुस्ल कफन का इंतजार करें। तसारा बुलाई गई, मेरी माँ और बहनों चिकन पे हाथ रख के आखिर जुमला सुनना। अजादारो तसारा बुलाई गई, उसने गुस्ल दिया, फिजा को गुस्ल कफन के बाद ताबूत में लिटाया गया। लोग लेकर लहर के करीब आए और अब कब्र में उतारने की बात होने लगी। आपस में बातें हो रही है कि फिजा को लहर में उतारे कौन, ये तो लावारिस बीवी है। जैसे ही लावारिसी की आवाज फजा में गूंजी, देखने वाली निगाहों ने देखा कि मदीने की सबसे गर्दोगुबार बुलंद हुई। एक आने वाला नकाब पोश सवार आया, आने वाले बुजुर्ग ने कहा खबरदार बीवी को लावारिस न कहना, लावारिस न कहना, इसके वारिस हम जिंदा है, हम इसे अपने हाथों से लहर में उतारेंगे। आने वाले ने शान से फिजा को लहर में उतारा, कब्र बंद कर दी, उस बीवी को बुलाया जाए जिसने इसे फिजा को उस दिया है। हसारा करीब लाई गई, मजलिस का पौधे लारो हसारा करीब लाई गई, आने वाले उस बुजुर्ग ने हसारा के हाथ में अशरफी की दो थैलियां दी, दो पोटलियां दी। उस बीवी ने कहा ये एक थैली का मकसद मैं समझ गई, जो इस बीवी को खुश दिया है उसका हदिया है, मगर दूसरी का मकसद न समझी। आने वाले ने नकाब हटाया चेहरे से, कभी भी